अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं आज आपके सामने ओप्पो F17 की अनबॉक्सिंग करने जा रहा हूं, जो कि डायनामिक रेंज कलर में है। 8 जीबी रैम और 128 जीबी के वेरिएंट में है और इसका कलर लाइट रेड है। जैसा कि आप देख रहे हैं 8 जीबी रैम और 128 जीबी वेरिएंट में है ये। तो मैं आपके सामने इसकी अनबॉक्सिंग करता हूं और आपको बताता हूं कि इसमें और क्या-क्या फ़ीचर्स और क्या-क्या एक्सेसरीज़ हैं इसमें। तो चलिए अनबॉक्सिंग करते हैं। सबसे पहले बॉक्स का रैपर रिमूव करते हैं दोस्तों। तो अब इसको बाहर निकालते हैं। 2 बॉक्स होते हैं ना इसके, तो एक ऊपर बॉक्स होता है और एक असल बॉक्स जो होता है जो इसके अंदर होता है डब्बे के, ठीक है। जैसा कि आप देख रहे हैं तकरीबन हमारी डिवाइस अब आप हमारे सामने आने वाली है। बहुत ही देखने में एक्साइटेड हो रहा हूँ मैं। देखें जी, ओप्पो की डिवाइस हमारे सामने आ चुकी है। मोबाइल बहुत ही प्यारी लुक दे रहा है। तो आपके सामने ओप्पो F17 मौजूद है। जैसा कि आप देख रहे हैं बहुत ही प्यारी लुक दे रहा है। इसका जो रेड कलर है, इस रेड कलर में ये बहुत ही प्यारा लग रहा है। ये तकरीबन 2-3 कलर में लॉन्च हुआ है। एक ये रेड कलर है, एक आई थिंक ब्लू है और एक ब्लैक है और एक वाइट है। तो ये रेड कलर में है तो बहुत ही प्यारा लग रहा है। नीचे इसके स्पीकर हैं और हैंड फ्री वगैरह लगाने की जगह है। और अब देखते हैं इसमें और क्या है। ये एक सिलिकॉन का कवर है जो कि बस बेहतर ही है, इतना ज़्यादा अच्छा नहीं है। तो उसके बाद इसके हैं एयरफोन्स जो काफ़ी अच्छी क्वालिटी के हैं, जैसा कि पहले ये ओप्पो के साथ में होते हैं। और ये टाइप सी की केबल है, बहुत ही अच्छी और फास्ट चार्जिंग आई थिंक ये सपोर्ट करेगी, जो कि बहुत ही बेहतर है। ये टाइप सी की केबल जो इन्होंने साथ में दी है बहुत ही अच्छा और फास्ट चार्ज देगी। ये मोबाइल को जल्दी चार्ज करने में सपोर्ट करेगी। और ये अडाप्टर भी काफ़ी अच्छा और यूनिक लग रहा है, अच्छे वोल्टेज देगा ये भी, क्योंकि ओप्पो के पहले वाले जो अडाप्टर्स हैं उनका भी काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस उनके साथ हुआ है मेरा, तो ये भी अच्छा हो। ये है आप दोस्तों के सामने ओप्पो की F17 की डिवाइस। ये इसका पावर ऑफ ऑन का बटन है और ये पीछे जो लगी हुई है इसका MG नंबर लिखा हुआ है। ये नीचे स्पीकर है, जैक है, इसका हैंड फ्री जैक है, ऊपर भी एक माइक दिया हुआ है। तो मोबाइल को जल्दी से सेटअप कर लेते हैं, मिलते हैं जी। मोबाइल सेटअप हो चुका है। तो अब मैं आपको इसका कैमरा का रिज़ल्ट जो है वो दिखाता हूँ कि कैसा है इसका कैमरा, क्योंकि मैंने ये फ़र्स्ट टाइम इसकी जो है अनबॉक्सिंग की है और काफ़ी अच्छा रिज़ल्ट दे रहा है बैक का। जैसा कि आप देख रहे हैं बहुत ही अच्छा रिज़ल्ट दे रहा है बैक का। और इसका सेल्फ़ी कैमरा जो है ये भी बहुत ही यूनिक और ज़बरदस्त रिज़ल्ट दे रहा है। दोस्तों उम्मीद करता हूँ आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी। अल्लाह हाफ़िज़।